सर्दी है? हाँ। सर दर्द भी? हाँ। और खांसी भी? अरे हाँ भाई हाँ। तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पे हैं। इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे कम्बिनेशन बताऊंगा जिनको यूज़ करके आप फ्लू और कफ से जल्दी जो है सेहतियाब हो जाएंगे। इसमें सबसे पहला जो कम्बिनेशन है वो पैरासीटामोल प्लस डेक्सामेथासोन प्लस क्लोरोफिरामाइन मेलेट है। अगर इसके ब्रांड नेम की बात की जाए जो मार्केट में अवेलेबल है तो वो है कोल्डेक्स टैबलेट। दोस्तों नेक्स्ट कम्बिनेशन जो है वो है पैरासीटामोल प्लस फिनाइलिफिड्रीन डाइहाइड्रोक्लोराइड प्लस स्यूडोइफिड्रीन डाइहाइड्रोक्लोराइड। दोस्तों अगर इसके ब्रांड प्रोडक्ट की बात की जो आपको मार्केट से मिल जाएगा तो वो है प्रोवास EZ। दोस्तों नेक्स्ट जो कम्बिनेशन की बात की जाए तो उसमें है पैरासीटामोल प्लस स्यूडोइफिड्रीन डाइहाइड्रोक्लोराइड प्लस क्लोरोफिरामाइन मेलेट। दोस्तों इसके अगर ब्रांड प्रोडक्ट की बात की जाए तो वो है पैनाडोल CF। इन सब मेडिसिन को दोस्तों आप जो है नज़ला ज़ुकाम वगैरह में यूज़ कर सकते हैं और इन सभी का बेहतरीन रिजल्ट है। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।